ये तस्वीरें आप मंडी शहर की देख रहे हैं, जहां बारिश के बाद से चौतरफा तबाही मची हुई है। कई गाड़ियां जो हैं वो स्थानीय लोगों की इस नुकसान में जो है वो दब गई हैं, बह गई हैं। ये जेल रोड की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां गाड़ियां जो है पूरी तरह से दब गई हैं और लहासा गिरा है वहां पे बारिश के बाद। पानी हर कहीं से फूट रहा है। पूरे शहर के अधिकांश हिस्से जो है वो जलमग्न है और कमोबेश बाकी जगहों की स्थितियां भी मंडी जिले की ऐसी ही हैं। मंडी शहर के बीचों बीच की आप तस्वीरें आप ये देख रहे हैं। आप देखते हैं किस तरह से सड़कें तालाब बनी हुई हैं, हर कहीं से झरने फूट रहे हैं पानी के, और जहां भी कई गली है या स्टेयर्स है, वहां से पानी ऐसे बह रहा है जैसे मानो बरसों पुराना कोई झरना हो, और इससे लोग जो है काफी परेशान है। कई घरों में पानी घुस गया है। ये भी तालाब बन गया सारा।